चिकेन तो आपण मैंने बहुत प्रकार रेसिपी खाई किंतु आज मु आपण मानक चिकेन गोटे बहुत ही यूनिक रेसिपी देखी। चिकेन पतुआ आपण मैंने कौ भाया बनाती मुझे जानी किंतु आज मु जो चिकेन पतुआर रेसिपी देखी ना सत कहूँ ए रेसिपी आपण थरे कले ना चिकेन बाकी रेसिपी को भूली जाए। आ पूर्वर मु कहीदे ए रेसिपी रुटी टी अधिक बनई कहीं केते गुड़े रुटी आपड़ केते खाईजे निजे भी जानीपर। तो से भिडटी मो सहित संपूर्ण वाच करंतु। देखो प्रथम कड़े बसई से मुझे प्राय 300 ରୁ 350 ग्राम भाया चिकेन। आपण जदि अधिक मेम्बर करेंगे ताले चिकेन क्वांटिटी अधिक रखिए। हाँ जी चिकेन ने ना से क्वांटिटी पियाज देवे माने आपण जदि गोटे केजी चिकेन आणुचंती ना से गोटे केजी ना भी मिनिमम 750 ରୁ 800 ग्राम पियाज तो निश्चित देवे कहीं एठी आम कौन भी मसला यूज करवानी बस केवल पियाज ता सहित कंचा लंका। ये आपण मैंने देखुवे मुझे पियाज देती माने जेतिकी चिकेन नहीं बस से ही मु पियाज देती और पियाज को पूरा पतला स्लाइस पीस रे काटी नेबे जोटा कि पियाजटी चिकेन सहित आमर शीघ्र पूरा ऑब्जर्व हो माने पूरा मिसीज। तो तापर देखंतु एठी हळदी मात्र अल्प टिके माने 2 पिंच भलिया हळदी देबे। हळदीर क्वांटिटी आपण मु जेतिकी दउची 300 ग्राम चिकेन पाइना आपण से अनुसार अधिक जदि क्वांटिटीर चिकेन नउचंदी से अनुसार बहुत ही अल्प क्वांटिटीर हळदी देबे माने आकु ही मेजरमेंट करिकी सब जिनस देबे। एबे सेति देदेबा स्वाद अनुसार लुण और तेल भी देखंतु मु केते मिनिमम यूज करिछि माने पूरा कम क्वांटिटीर तेल माने मु एठी 2 टेबल स्पून भलिया सरिष तेल देइछि। आपण माने केवल सरिष तेल यूज करिवे नॉन वेज आइटम रे बहुत बढ़िया लागिवो। आ हां कंचा लंका मध्ये टिके अधिक देइथिबे काहेकि ना यार मेन इंग्रेडिएंट्स होछि कंचा पियाज आ ता सहित कंचा लंका बास आउ किछि भी दरकार नहीं। ता सहित स्वाद अनुसार लुण हळदी तेल आउ एठी आउ थरे मु आपन को कहि दउछि हळदीर क्वांटिटी पूरा कम रखिबे भाबिबेनी कि जेहेतु नॉन वेज आइटम हळदी अधिक दे देबा नले तार गोटे अलगा बासना आसी जिवो। मु जो भलिया करूछि ना आपण पूरा ताको फॉलो करिकि करंतु तापरे मते कहिबे ए रेसिपीटी केमिति लागुछि। तो एबे देखंतु आमे ताको गोटे कवर लगे छाडी दबा। एबे देखंतु सेतिरो केते गुडे पानी बाहरलानी तो आमे एठी पानी टिके भी यूज करबानी पियाज रे जेतिके पानी बाहरियो बस सेही पानी रे ही चिकेन टी हमर हबो। तो एठी देखि पारुथिबे पियाज गुडी को हमर केते बढ़िया सिझी ही आसलानी ना। तो एबे मांस सहित भल भाबरे एई भली टी घांटी घांटी देले पियाज टी भी मोर हमर बहुत बढ़िया भाबरे पूरा मिसी जिवो। तो ये आपड़ देखिपे ये मुझे कवर लगे दूसरी आउ कि समय पर काढ़ी देखुवे कहीं तले लगिगले भी यहाँ भल लगे। तो ये देखिपे आम तेल भी टिके रिलीज है आ सहित पियाज भी आमर केते बढ़िया पूरा मिसी आसला। तो ये भाया घांटी घांटी आपड़ पूरा मिसाइवाई चेष्टा करेंगे आते पर्यंत पियाज गुड़िक पूरा सीझिनी पूरा आपड़ सेमती कवर लगे पियाज सहित मांस को भाजबे। आ हाँ ये मुझे कही रखुची फ्लेम टी ना प्रथमे तो किसी समय आप लो टू मीडियम रे रखिए 5 मिनिट आउे फ्लेम पूरा लो करदे कहीं यहाँ तली लगिगले भी जमा भी भल लगे। तो से ही मुझे जहाँ जहाँ सब कहूँ फॉलो करेंगे और पूरा सेम प्रोसीजर ही बनइबे। तो ये आपण मैंने देखिपे चिकेन पतुआ भी आमर रेडी हो मांस सहित पियाज भी देखूँ केते सुंदर भाव में पूरा मिसी जाइए। आपको आप रुटी सहित खाइबे परोटा सहित खाइबे ना कौन आउ कहबी पूरा लाजवाब टेस्ट। यहाँ देखापी आपको केमी लगुव मु जानी किंतु स्वाद जदि आपड़ या थरे चाखिबे ए रेसिपी आपण गोटे बहुत बड़ फैन होइबे एटा ग्यारंटी मु दउची। तो एबे चलतु गरम गरम रुटी सहित चिकेन पतुआ को सर्व करवा और टेस्ट करी देखिबा एटा केमिति हेछि। आ आपण माने भी रेसिपी को निश्चित भाव में थरे घरे ट्राई करंतु आ केमिति लागिला मते कमेंट बॉक्स रे जणाइबे। आजिर वीडियोटी जदि भल लागि थाए ना चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलिबेनी। रहिली देखा पुणी गोटे नेक्स्ट वीडियो रे आउ गोटे नुआ रेसिपी सहित। जय जगन्नाथ।